देख सकते हैं यहाँ पे, थोड़ा यहाँ पे दिखाइए। अरे यहाँ से और नज़दीक से दिखाइए ना, यहाँ पे दिखाइए ना कूड़ा कचरा देख सकते हैं आप। जो है इन लोगों का कहना है, हम लोग का जो है कचरा का डब्बा सब गांव में मिल गल बा, महादलित गांव में नहीं मिल। हाँ हाँ क्या जो कचरा के डब्बा मिलत रहा सरकार के सिवा, जो कचरा धरे के बाद बाल्टी में बीगे के बाद ओकरा जाना मजूरा सब मिलत रहा। तो हमनी गांव में अभी तक एगो नहीं मिला, नहीं मिला है ना मिलल बाटे कचरा साफ करे खातिर। अब बाबू साहब में पानी बहावा तनी सन उ घेर के इतने दूर में ना रखे सन, गाजास ना होई तो कथी होई। अच्छा, यहाँ के प्रतिनिधि कुछ यहाँ पे कुछ देखने सुनने के लिए आते हैं कि नहीं है? ना केहू ना आवेला। तो ऐसे ऐसे लोग आप वोट क्यों देते हैं? अब वोट दुख सुख में जैसे अब रउआ कहता नहीं जे हमरा तोरा मदद करे में हमरा द तो हम दे देता नहीं। अब बाद में रोज जीत जतन जे केहू नहीं के देखा तो कथी करी। खाली सिर्फ आश्वासन देते हैं जो ये करेंगे वो आश्वासन पर हमनी मरता नहीं सन। तो हमनी कहाँ जाए जब पानी बहावे, इतने दूर में ना कचरा रखे सन, हमनी के दोसर जगह जमीन हिले नहीं खे तब। तो यहाँ की समस्या आप लोगों को दिखाने का हम प्रयास कर रहे हैं, देख सकते हैं और समझ सकते हैं।